दबाना बटन। दोस्तों अगर आपके आरओ में जो कि यहाँ पे देते हैं कैंट ग्रैंड है, इस तरीके की बीप आ रही है तो यहाँ पे क्या करना चाहिए इस वीडियो में देखेंगे। यहाँ पे फिल्टर चेंज का अलार्म आता है। वैसे हम इसको रीसेट करके भी चेक कर सकते हैं कि हमारा काम बन रहा है या नहीं। तो हम यहाँ पे इस वीडियो में इसको रीसेट करेंगे और देखेंगे रीसेट करने के बाद हमारा ये पानी फ़िल्टर कर रहा है या नहीं, क्योंकि कंपनी की तरफ से कुछ 1000 लीटर या कुछ 100 लीटर के बाद ये अलार्म सेट होता है, उसमें ये हमारा बजने लगता है। कभी कभी ये जल्दी भी बजने लगता है। तो यहाँ पे किस तरीके से इसको सही करेंगे, वीडियो में बने रहें। और चैनल में फर्स्ट बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो चलती वीडियो को लाइक कर लेना, साथ में बेल आइकन का बटन दबा देना, जिससे होगा क्या मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे, क्योंकि मैं इलेक्ट्रॉनिक से रिलेटेड ऐसी वीडियो अपलोड करते रहता हूँ। अगर दोस्तों आप यहाँ पर आरओ रिपेयरिंग का, चिमनी रिपेयरिंग का और गीजर रिपेयरिंग का, चाहे वो गैस गीजर हो, इलेक्ट्रिकल गीजर हो, अगर कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे कोर्स भी अवेलेबल है। तो यहाँ पे देख सकते हैं सिंपली हमने इस तरीके से इसको खोलना होता है कवर, और इसके यहाँ पे या तो इस तरफ यहाँ पे देख सकते हैं या इस साइड आपको कहीं पे इसका स्विच होता है, एक हमारा रीसेट स्विच कहते हैं हम जिसे, वो दिया होता है, उसको हमने प्रेस करना होता है और उसके बाद वहाँ पे ये हमारा चालू हो जाता है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, दिखाने की कोशिश करता हूँ और यहाँ पे करके भी दिखाता हूँ कि किस तरीके से यहाँ पे ये वर्क करता है। तो वीडियो में बने रहें, वीडियो को स्किप ना करना, क्योंकि काफ़ी ये जो हमारे कैंट के आरओ होते हैं उसमें ये प्रॉब्लम आती है। कई बार कंपनी वाले बहुत ज़्यादा चार्ज करते हैं इन सब चीज़ों का। तो यहाँ पर इसको आप खुद भी कर सकते हैं और किसी टेक्नीशियन से भी करवा सकते हैं। पेज कर दूं बड़ा, जो भी उसका सर्विस चार्ज होगा वो चार्ज करेगा और आपका काम अच्छे खासा से हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं हम इसको चालू करके स्विच को प्रेस करेंगे। ऐसा नहीं है मैं स्विच चालू कर लेता हूँ पहले, ये देख सकते हैं मैंने इसको चालू कर रहा, यहाँ पे देख सकते हैं चालू कर दिया है मैंने इसको, और यहाँ पे देखते हैं रेड लाइट भी दिख रही है, बीप भी कर रहा है और इसी के आसपास बटन होता है। मैं कोशिश करूंगा वीडियो में उसको दिखाने की। देख सकते हैं ये हमें रेड लाइट दिख रही है और इसी के नीचे हमारा स्विच है, वो देख सकते हैं ब्लैक रंग का दिख रहा है। ये हमारा स्विच है, ये नीचे, इसको हमने प्रेस करके रखना है। कब तक प्रेस करना है? अगर मैं टाइमिंग की बात करूं तो 20-30 सेकेंड। अगर मैं वैसे बात करूं जिस तरह से हम करते हैं, जब तक ये बीप बंद ना हो जाए। बीप बंद होगी, कुछ टाइम लेगा और उसके बाद जो लाइट है ये भी हमारी ग्रीन होने लग जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसको प्रेस करेंगे हम, क्योंकि यहाँ पे पुश टाइप का जो हमारा कीज होता है उसमें हमारा पेंचकस फिसल रहा है। तो एक बार दब जाएगा तो इसको हम दबाए रखेंगे। तो मैंने यहाँ पे, ये मेरा दब चुका है। तो यहाँ पे देख सकते हैं, मैं दिखाने की पूरी कोशिश करूँगा। यहाँ पे को हमने बटन को इसको दबाए रखा है, आपको चालू करना है और दबाए रखना है। दबाने के बाद यहाँ पे बीप बंद हो जाएगी और उसके बाद देख सकते हैं ये मेरी रेड लाइट आ गई, छोड़ दिया। अब हम कुछ सेकंड और वेट करेंगे तो ये हमारी ग्रीन लाइट बन जाएगी। तो यहाँ पे देखिए रेड से हल्की हल्की ग्रीन हो रही है और ये ग्रीन हो चुकी है। ग्रीन हो गई तो हमारा देख सकते हैं आरओ भी यहाँ पे परफेक्ट तरीके से वर्क कर रहा है। बाकी देख सकते हैं हम इसमें पानी चेक करेंगे, क्योंकि होता क्या है कि ये फ़िल्टर चेंज का अलार्म होता है, क्योंकि कई बार तो फ़िल्टर चेंज करने पड़ते हैं, वहाँ पे प्रॉब्लम आती है, तब भी अलार्म आता है। लेकिन यहाँ पे हम चेक करेंगे उससे पहले मैं आपको बटन दिखा दूँ किस तरीके से वो बटन दिखता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं, क्योंकि जगह काफ़ी कम है तो मैं एडजस्ट करके वहाँ पर वो देख सकते हैं। ये हमारा इंडिकेशन लाइट है और नीचे हमारा बटन है जो कि काफ़ी पॉपुलर बटन है, कई चीज़ों में लग के आता है। तो यहाँ पे हम रिजेक्ट पानी को चेक कर लेते हैं। देख सकते हैं फ्लो हमारा ठीक ही है, थोड़ा सा कम है, क्योंकि अब पुराना है तो थोड़ा तो फ़र्क होगा, एकदम नए जैसा तो आएगा नहीं। लेकिन जो पीने वाला पानी होता है उसको भी हम चेक करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं बूंद बूंद करके हमारा पानी यहाँ पर आ रहा है, यहाँ पे ये देख सकते हैं।
तो पानी आ रहा है तो हमने क्या करना है, इसकी सर्विस भी हमको करनी होगी। जो प्राइमरी फ़िल्टर होता है, यहाँ पे पानी ये वाला भी आ रहा है और जो हमारा पीने वाला फ़िल्टर पानी होता है वो भी हमारा आ रहा है। तो इसको भी हम सर्विस करेंगे और उसके बाद हम चेक करेंगे पानी का, क्योंकि वैसे भी पानी दोस्तों सर्कुलेशन होने में काफ़ी टाइम लगता है। अभी 15-20 मिनट इस तरीके से लग जाते हैं, क्योंकि पानी अभी बूंद बूंद से टपक रहा है, तो शायद कुछ टाइम बाद ये सही से आ जाए। तो हम पहले इसके इनपुट और आउटपुट को दोनों निकाल लेते हैं। उससे पहले सुनिश्चित कर लें कि जो हमारा पानी इनलेट है उसको हम ऑफ कर लें, जो कि मेरा ऑफ करा हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं ठंडों का टाइम है, तो यहाँ पे जो पाइपलाइन होती है इसकी वो हमारी काफ़ी टाइट हो जाती है, तो इस वजह से ये पाइपलाइन निकालने में थोड़ा प्रॉब्लम होती है। इसमें करना कुछ नहीं होता है, पुश टाइप का हमारा एक रिंग होती है, उसको हमने दबानी होती है और उसके बाद यहाँ पे हमारा ये पाइप को खींचना होता है और ईजिली निकल जाता है। और इसको हम खोलने की कोशिश करेंगे। वैसे तो चाबी भी मिलती है इसकी खोलने के लिए, लेकिन यहाँ पे कोशिश करेंगे हम हाथी से खोलने की। और दोस्तों अगर आपको भी कोई प्यूरीफाई लगवाना है, मैं एक अच्छा सा प्यूरीफाई सजेस्ट करके लिंक डिस्क्रिप्शन दे दूँगा। बाकी जो भी इसके फ़िल्टर होते हैं, जो भी ज़रूरी सामान होता है, जैसे मोटर फ़िल्टर, मेम्ब्रेन, प्री फ़िल्टर, उन सब के भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन से दे दूँगा। आप चाहो तो अगर आपको ज़रूरत होगी तो ऑफलाइन, अगर आपको महंगा पड़ रहा है तो ऑनलाइन भी ख़रीद सकते हैं। कैंट का ही यहाँ पे मैं सामान दे दूँगा डिस्क्रिप्शन पे, उसमें से आप जो चाहें वो बाय कर सकते हैं, जो कि आपको काफ़ी सही रेट में देखने को मिल जाएगा। फ़िल्टर को क्लीन करने के लिए इस तरीके से पानी के नीचे रखें, टोंटी के नीचे, और हाथ से ऐसे दबाते रहें। और उसके बाद क्या करेंगे, इसके आउटपुट वाले लाइन में, इनपुट पे नहीं, आउटपुट वाले लाइन में, क्योंकि पानी अंदर से बाहर को आता है आउटपुट में। और उसके बाद आउटपुट वाले लाइन में चालू करके इसका देख सकते हैं कैसे हमारा मटमैला पानी निकल रहा है, मट्टी वाला जितना भी है। इनपुट वाले में देंगे तो हम बाहर से अंदर को पानी जाता है, लेकिन आउटपुट वाले में देंगे तो अंदर से ये बाहर को पानी आएगा। और इसको दबाते रहें ऐसे ही जी, आपको रगड़ना नहीं है, वरना इसके ऊपर का जो कपड़ा है, जिस चीज़ का ये बना हुआ है, वो यहाँ पे ख़राब हो सकता है। इसको ऐसे दबाएं, हाथों से दबाते रहें, अंदर से पानी आते रह रहा है। जब जब ये हिलेगा तब हमारा जो गंदा पानी है, जो भी पार्टिकल है, डस्ट पार्टिकल, वो हमारे बाहर आएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं, जब तक साफ़ नहीं हो जाता है कुछ टाइम दें, और जब हल्का हल्का आपको ये साफ़ लगने लगेगा, उसके बाद समझ लेना कि ये मेरा क्लीन हो चुका है सारे का सारा। क्योंकि दोस्तों मैंने देखा कई लोग इस वीडियो के ढूंढ रहे थे, और कई बार उन्हें कई ट्रिकें बताई जाती हैं, वो सब उनका काम नहीं बन पाता है। कई लोग कहते हैं कि ऑफ करो, कुछ सेकंड दबाओ, वो सब खाली ऐसे ही बता देते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर इस तरीके से करेंगे, क्योंकि मैंने कई वीडियो बनाई है इससे पहले भी, इस तरीके से हम करते हैं। आप घर में ही खुद कर सकते हैं, बस आपने खोलना है। उसके बाद चालू आरओ में आपको प्रेस करके रखना है। देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी साफ़ हो चुका है। अब हम इसको कर लेंगे बंद। बाकी इसकी जो हाउजिंग होती है उसे भी हम क्लीन कर लेंगे। देख सकते हैं ठंड में काफ़ी पाइप हमारे अकड़ जाते हैं, टाइट हो जा रहे हैं इस वजह से। और उसके बाद ये लंबे समय में लगे होंगे तो जो मट्टी के हल्के हल्के कण होते हैं, पानी में जो सोडियम होता है, वो भी हमारा क्या करता है, जो रबड़ होती है इसके अंदर पैकिंग, उसको पकड़ लेके चलता है। तो यहाँ पे सही तरीके से ये एकदम ओपन नहीं हो पा रहे हैं। ये देख सकते हैं काफ़ी साफ़ यहाँ पे ये हो चुका है। बाकी अगर आप कोई भाई हमारा कोर्स करना चाहता है, आरओ, चिमनी, पीसीबी और गैस गीजर, इलेक्ट्रिकल गीजर, उस कोर्स को भी ज्वाइन कर सकता है। बाकी कमेंट कर देना, फुल डिटेल व्हाट्सअप नंबर पर मैं दे दूंगा। कमेंट में ही मैं डिस्क्रिप्शन पर मैं अपना व्हाट्सअप नंबर दे दूंगा। पूरी डिटेल आप व्हाट्सअप करके ले सकते हैं, जानकारी जो भी कोर्स से रिलेटेड है। तो यहाँ पे दे देते हैं इनपुट और आउटपुट। यहाँ पे 2 हमें सिंबल लिखे हुए दिए हुए हैं। ये पाइपलाइन हम इनपुट देंगे, जो कि हमारा सप्लाई इन हो रही है, और जो ये मोटी वाली सप्लाई है ये हम आउट पर जोड़ दिया है मैंने, और इसको जोड़ देंगे हम
इनपुट पर जोड़ने के बाद हम कर देंगे इसका पानी चालू। तो यहाँ पे देख सकते हैं पानी हो गया है